क्या आपने सोचा ट्रैक्टर का पिछला टायर बरी क्यों होती है? अगर आप सोच रहे हैं कि ट्रैक्टर का पिछला टायर फैशन के लिए बरी है तो आप गलत हो। अगर आप ये भी सोच रहे हैं कि ट्रैक्टर को उसी बनाने के लिए पिछला टायर बरी है तो भी आप गलत हो। ट्रैक्टर का टायर बरी रहने की वजह से ट्रैक्टर का गुरुत्वाकर्षण कम रहता है, जिससे ट्रैक्टर की स्थिरता बढ़ती है और भारी चीज खींचने के लिए मदद मिलती है। और खासकर ट्रैक्टर का ज्यादातर किसर में चलाए जाते हैं। अगर ट्रैक्टर का पिछला टायर छोटे बना दे तो किसर में फंस जाएगा और इसलिए ट्रैक्टर का पिछला टायर बरी होती है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना।